अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको फ्रेट ट्रेन का व्लॉग बना के दिखा रहे हैं। ये एक कराची से ट्रैवलिंग करते हुए आ रही है ZBKH है। इसको लोकोमोटिव जो लगा हुआ है HGMU30 लगा हुआ है और ये तकरीबन 40 से 45 कोचेज़ का रेग है। HGMU30 इसको लीड कर रहा है दोस्तों। और हमारे पीछे से आ रही है 26 डाउन ज़िक्रिया एक्सप्रेस का राइट टाइम डिपार्चर हुआ, 10 मिनट डिले है। डबल इंजन जा रहा है इसको लेके। ओके, अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों। इसके बाद हम 26 डाउन का डिपार्चर दिखाते हैं आपको।